सामने मिस्टर विजय कुमार शर्मा बैठे हुए हैं। इनके काफ़ी टाइम से सर्वाइकल में प्रॉब्लम थी और इन्हें सर्वाइकल लॉस ऑफ लॉर्डोसिस था और इनके C6 और C7 में स्लिप डिस्क हुई थी, जिसकी वजह से इनके नर्व कंप्रेशन आ रहा था और इनके हाथ में जो है नमनेस थी। और ये काफ़ी टाइम से न्यूरो का ट्रीटमेंट ले रहे थे और मेरे ख्याल से सर 1 साल हो गया आपको? 1 साल हो गया मुझे इस प्रॉब्लम से। जी बताइए सर। और जब से मैं डॉक्टर साहब के पास आया हूँ मैंने सारी दवाइयाँ बंद कर दी हैं और मेरे शोल्डर और इसमें काफ़ी जो है स्ट्रेस था, उसमें काफ़ी मुझे रिलैक्स है और मेरे जो हाथ में झंझनाहट होती थी उसमें काफ़ी मैं अच्छा महसूस कर रहा हूँ। चलिए सर, हमारे जो व्यूअर्स हैं उन्हें कुछ संदेश देना चाहेंगे अगर कोई इस समस्या से पीड़ित हो? अगर कोई इस समस्या से पीड़ित है तो डॉक्टरी दवाई बंद करके या डॉक्टर साहब से कांटेक्ट करें और इसका रेगुलर इलाज कराएं, जिससे उनको बेनिफिट होगा। चलिए, ये सर हमने आपको आज 5वां सेशन दिया है कायरोप्रैक्टिक का। इस तरह से आप कितना सेटिस्फाई हैं सर? मैं 100% सेटिस्फाई हूँ इससे, क्योंकि कायरो करने के बाद में मुझे काफ़ी चीज़ों में रिलैक्स महसूस हुआ है। चलिए, ओके सर, थैंक यू वेरी मच। और हमारी शुभकामना है कि आप जल्दी से जल्दी स्वस्थ हों और हम बिना दवाई के और बिना इंजेक्शन के, बिना साइड इफेक्ट के इसका ट्रीटमेंट करते हैं और हमारे पास इसका 100% ट्रीटमेंट है। अगर कोई भी व्यूअर्स इस समस्या से पीड़ित है तो एक बार हमसे कांटेक्ट जरूर करें। हमारा कांटेक्ट नंबर स्क्रीन के नीचे चल रहा है, उस पर आकर हमसे कांटेक्ट कर सकता है। एक छोटी सी फीस लगेगी, आपकी अपॉइंटमेंट लेना पड़ेगा और आप हमें आके दिखा सकते हैं। आपसे रिक्वेस्ट है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। क्या पता है आपके इस सब्सक्रिप्शन से किसी का भला हो जाए। कंधा जो था आपका उसी नहीं होगा तो, लेकिन पहले से मूवमेंट बढ़ा है नहीं हुआ है। देखो यहाँ से